आवाज येत्या सोमवारी दिनांक बावीस एप्रिल रोजी सायंकाळी सात वाजता मदरसा परिचय आणि केंद्राचं उद्घाटन चंद्रकला नगर नई जिंदगी येथे आयोजित करण्यात आला असून या कार्यक्रम सर्व धर्मियांसाठी खुला आहे अशी माहिती आज पत्रकार परिषदेत वसीम शेख मौलाना हरीश शेख यांनी दिली से हमने इस ट्रस्ट के अंदर दो बातें रखी थी कि विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन किसी भी भेदभाव के बगैर चाहे वो धर्म के आधार पे हो या किसी और आधार पे हो उसको बाजुल में रख के मानवता और इंसानियत के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं तालीम और एजुकेशन के लाइन से वो चीज़ें हर एक को तो देने के लिए क्या कोशिश की जा सकती है ये एक हमारा मेन इंटेंशन इस ट्रस्ट के तरफ से है दूसरा ये है आम पे मदर मदरसे बोलने से एक अलग सोच इसलिए पैदा होती है कि आम तौर पे हम लोग मदरसे के एनुअल फंक्शन जो प्रोग्राम्स जो होते हैं वो ओनली फॉर मुस्लिम्स ऑर्गेनाइज करते हैं सिर्फ मुसलमानों के लिए आयोजित किए जाने वाले प्रोग्रामों में हम चूँकि अदर मुस्लिम्स को हम लोग उसमें इन्वाइट नहीं करते हैं। तो जब बुलाते नहीं हैं तो फिर कुछ गलत फहमियाँ बढ़ती रहती है दूरियाँ बढ़ती रहती है उसको ख़त्म करना ट्रस्ट का एक बहुत बड़ा उद्देश्य है इसलिए आज हमने 22 तारीख को जैसे कि सर ने बताया अल मदरसे के जानी से ये ट्रस्ट के अंडरटेकर फुर्कान मदरसा चलता है उस मदरसे में हमने एक प्रोग्राम ऐसा तरतीब दिया है कि पाँच साल में वहाँ पढ़ने वाले लड़के और लड़कियाँ बॉयज एंड गर्ल्स वो क़ुरान को बाईहाट करें और मॉडर्न एजुकेशन में टेंथ तक का एजुकेशन भी रेगुलर बेस पे ले हो। और वो टेंथ तक की जो तालीम है उनको इतनी लेवल तक की दी जाए कि वो साइंस फील्ड से जो है एलेवेंथ ट्वेल्थ कर सके और एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में आकर के वो लोग कुरान को बाय हार्ट रखते हुए मुल्क की तरक्की में जो है अपना किरदार अदा कर सके ऐसा एक अलग प्रोग्राम जो तो है कि हिफ्जुल कुरान प्लस एसएससी इस कोर्स के नाम से हमने प्रोग्राम शुरू किया है ये तो बच्चों के लिए था हमारा ये एनुअल फंक्शन प्रोग्राम में हम खास तौर पर आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू आपके माध्यम से पूरे सोलापुर के मुसलमानों से और अदर मुस्लिम्स जितने हमारे भाई और बहने हैं उन तमाम से हम दरख्वास्त कर रहे हैं अपील कर रहे हैं कि यह सोलापुर का मदरसे का पहला प्रोग्राम है जो ओपन फॉर ऑल जो तमाम के लिए खुला है वो आए प्रोग्राम क्या हो रहा है वो देखें और उसमें कुछ उनके सजेश, सजेशन्स हैं उनके अगर कोई मशवरे अगर हैं तो उसका भी वहाँ पर वेलकम है हम लोग उसके लिए एक सजेशन बॉक्स का हमने किया है आपके में में आप शिक्षणाबाबतची शंका असतात मुस्लिम ये बांधवांसाठी या ठिकाणी आध्यात्मिक केंद्राची सोय देखील करण्यात आली आहे याच उद्घाटन से मौलाना लुत्फुल्ला शहा रशीद यांच्या हस्ते होणार असून जिल्हा नियोजन अधिकारी सर्जेराव दराडी हे देखील उपस्थित राहणार आहेत या पत्रकार परिषदेस मौलाना मोइद्दीन हफीज हुसेन हफीज मेहबूब आदींची उपस्थिती होती